तो हेलो गाइस, जैसे कि आपको मैंने बताया था कि हम आपको अपना व्लॉग दिखाएंगे नया। तो अभी हम ऑन वे हैं, रास्ते में हैं और हम जा रहे हैं सभी लोग। तो ये हमारी टीम है और आगे कुछ हमारे बंदे चले गए हैं और आपको दिखाएंगे आगे का व्यू भी और आगे की वीडियो भी। तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट करें और देखें हमारा चैनल और देखें यहाँ का व्यू कैसा है। ये जो नीचे आप गहराई देख रहे हो, ये इतनी गहराई है, बहुत ज़्यादा गहराई है ये। और अभी आपको वीडियो में दिखनी होगी, अगर लाइव आप देखोगे ना आपको बहुत मज़ा आने वाला है।